तो आज हम लोग टू डोर शूर्या का असेंबली वीडियो बनाने जा रहे हैं। इसमें से आपके पास पैनल दिए हुए हैं, तो ये जो दो नेल बुश लगाए हुए हैं उसको साइड बोलते हैं, ये वाला है। और ये झरी मारा हुआ है उसको हम बॉटम बोलते हैं। ये जो लगा है एक पैनल उसमें हम सेल बोलते हैं, जो मिडिल में लगेगा सेल। बाकी ये जो दो डॉवेल मारा हुआ आपके साथ दिया है इसको भी सेल बोलती है, जो ऊपर और नीचे रहेगा। और एक ये जो राउंड शेप में दिया हुआ है इसको हम लोग टॉप कहते हैं। और ये इसको हम शटर बोलेंगे, इसको भी हम शटर बोलेंगे। ये आपको दिया हुआ है पेचकस, ये स्टार बिट है। इसको आप ऐसे खोल के दूसरे साइड भी लगा सकते हैं, पर अपने को ज़्यादातर स्टार बिट की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले हम एक साइड लेंगे। यह अब हम लोगों ने अभी साइड ले लिया, कौन सी भी है। और अपने स्टार्टिंग में वीडियो में बताया इसको बॉटम बोलते हैं, ये और ये वाला। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे दो होल है, यहाँ पे भी दो होल है। और आपको असेंबली में ये दिया हुआ हार्डवेयर लिस्ट में स्क्रू बोलते हैं इसको। तो इसमें सबसे पहले अभी हम बॉटम देंगे। तो ये देख लीजिए, देखिए ये लाइन आ रही है, तो इसका मतलब आपकी असेंबली बराबर चल रही है। फिर अभी ऐसा करके आप ये जो स्क्रू फिटिंग दिया हुआ है ये यहाँ पे डाल देंगे आप, दोनों में, नीचे और आगे। ये देख लीजिए आप, ये फिटिंग हो जाएगा बराबर। अभी इसको क्लॉकवाइज घुमा देंगे स्टार बिट से। ये देखिए ये भी हो गया। और फिर उसके बाद एक सेल दिया हुआ है, ये दो वाला, जहाँ पे दो होल मारा हुआ है वहाँ पे झरी वगैरह कुछ नहीं है। ये लेंगे और ये देखिए ये दो होल अभी बाकी है अपने, इसको भी उसी तरह से लगाएंगे। देखिए ये अलग है और ये अलग है और ये अलग है, तो अपन यहाँ लगाएंगे। ये देखिए इसको भी क्लॉकवाइज घुमाएंगे अपन। ये भी टाइट हो गया, इसको भी ऐसे सुलाएंगे। और अभी आपको जो दो सेल दिए हुए ये वाले, ये लेंगे एक। ये देखिए होल है, वो बराबर होल मैच हो जाएंगे उसमें। दूसरे होल भी दिए हुए हैं, ये भी मैच हो जाएंगे। ये आगे पीछे चलता है, ये यहाँ पे भी चल सकता है, ये यहाँ पे भी चल सकता है। अभी उसके बाद ये जो साइड है वो दूसरी अपनी साइड बाकी थी, ये लेंगे। इसमें भी होल दिए हुए हैं बराबर। ये झरी वाला पार्ट, ये झरी वाला पार्ट और ये झरी वाला पार्ट अभी मैच हो जाएगा अपना।
ये देखिए अभी वो स्क्रू लेंगे। थोड़ा ढीले टाइट किया हमने ताकि ये एडजस्ट हो सके। ये भी फाइनल हाथ मार देंगे। ये देखिए अभी ऐसा हो गया। इसको भी सीधा करेंगे। ये देखिए फिर से एक बार ये आपको 2 बैक पैनल दिया हुआ है। और ये देखिए ये आ रही झरी बराबर। ये देखिए ये थोड़ा क्लीन होगा। यहाँ पे ये ऐसा कर सकते हैं अपन। अभी ये बैक पैनल लेके डाल देंगे अपन। दूसरा बैक पैनल लेंगे। ये पूरा लाइन में आना चाहिए। जो ग्रूविंग किया हुआ है उसको झरी बोलते हैं। ये आ गया। जैसे भी अभी फिटिंग हो जाता है पूरा, तो एक बार अभी फाइनल हाथ मारेंगे इसमें। पूरा टाइट कर देंगे एक बार। ये भी टॉप है राउंड शेप वाला। ये लेके इसमें ऐसे लगा देंगे। ये देखिए ये अभी अपना डब्बा तैयार हो गया पे। अभी इसके बाद हम लोग अभी शटर लेंगे। ये देखिए ये शटर दिया हुआ है आपके साथ और ये दिया है, तो ये ऐसा लगाएंगे।
इसमें भी वैसा ही लगाएंगे। अभी नहीं होता ना ये वाले होते हैं ना, एक टुकड़े रख सकते हैं हेच करते थे। ये भी लगा के हो गया है। फिर हैंडल के लिए होल दिया है, अभी हैंडल लगाइए आप, ये दिया हुआ है। ये करम भैया जा रहे हैं। काम करना भाई, उधर काम नहीं। पूरे करम भैया आ रहे हैं, ये अभी पूरी अभी हैंडल लगाएंगे। ये स्टार बिट है ना, इसको ऐसे निकालना है। ये साइड अपना यहाँ पे काम आ जाएगा लगाने के लिए। ये देखिए, ये भी तैयार हो गया अपना एक शटर। ये देखिए अभी ये लेजारेज बन गया है यहाँ। ये यहाँ 2 होल दिए हुए हैं। ये उसी तरह से ये भी 2 होल दिए हुए हैं। अभी ये जो दिया हुआ है और ये ऐसा कर लेंगे। देखिए अभी ये स्क्रू दिया हुआ है हार्डवेयर लिस्ट में। खाली देखो वो होल मैच हो गया है। नीचे वाला भी होल मैच हो गया है। करते भी थोड़ा दूसरा भी होल मैच वैसे ही करेंगे। मुझे लग गया। अभी सेम उसी तरह की इसकी भी असेंबली देंगे अपनी। चलते हैं बस। ये देखिए अभी ये हो गया। ये कभी कभी प्रॉब्लम आता है यहाँ पे, तो ये अलाइनमेंट का प्रॉब्लम है। तो इसके लिए अपने को ये 2 चीज़ें दी हुई है। इससे आगे पीछे जाता है और इससे कम ज़्यादा होता है अंदर बाहर। देखो ये पीछे ढकल रहा है, अगर इसको क्लॉकवाइज घुमाए तो ये आगे आ रहा है। तो अगर ये 2 ये यहाँ पे दिया हुआ है, ये इससे अपन अलाइनमेंट करेंगे। तो जो प्रॉब्लम था स्टार्टिंग में वो अपना पूरा हो जाएगा। देखो अभी अलाइनमेंट करके देखते हैं। ये देखिए अभी अपना अलाइनमेंट आ गया है। फिर भी अगर गैप दिखती है ये वाली, तो उसी में अलाइनमेंट करना है, तो आपकी असेंबली पूरी हो जाएंगी। और यहाँ पे अपन स्टार्टिंग में
सिर्फ 2 ही लगाए थे, ये दिया हुआ है और इसको भी टाइट करेंगे अपन। ये अलाइनमेंट होने के बाद की प्रोसीजर है। देखिए फाइनल अलाइनमेंट होने के बाद ये लगा दिया अपन ने 2 जो ऑलरेडी दिया हुआ है। फिर हार्डवेयर के साथ ये बटन दिया हुआ है, तो ये बटन से आपका जो स्क्रू है उसका जो हेड नहीं दिखेगा। ये देखिए यहाँ पे फिट करना है, जहाँ जहाँ स्क्रू दिया हुआ है वहाँ फिट करना है। ये देखिए अपना टॉप कितना अच्छा दिख रहा है। उसी तरह से यहाँ पे वो कैप लगाना है। तो इस तरह से अपना ये फाइनल वीडियो हो गया है। और ये वीडियो स्पेशलिटी पैनल प्रोडक्ट फ्रॉम नागपुर फर्नीचर से बनाया हुआ है। थैंक यू वीडियो देखने के लिए।